वालेकुम उम्मीद है सारे दोस्त ठीक होंगे मेरा नाम शायद करीम है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बलोच ब्लाग आज बहुत ज़्यादा थक गए हैं भाई चार केसेस हो चुके हैं कम अज़ कम कोई तीन और एक ई एन टी का चार चार पांच तो अभी रहते हैं देखो और कितने इमरजेंसी आते हैं वो भी नहीं कन्फर्म सुबह सुबह तो बहुत प्यारा मौसम था अब थोड़ा बहुत धूप निकली हुई है ये देखे जी अच्छा इस जगह पे बैठने का अलग ही मज़ा है सामने बाहर का माहौल भी नज़र आता है दूसरा यहाँ पे सर्दी भी नहीं होती और गर्मी भी नहीं होती <laughs> बाकी ओ आर में तो इतना ज्यादा सर्दी होती है हमें काल करके बताना पड़ता है ना इनक्रीज कर दें सर्दी लग रही है ड्यूटी खत्म हो गई है और आज हम आपको बाहर सैर कराते हैं हाँ। हाँ। हॉस्पिटल की सुबह सुबह तो बारिश का मौसम था लेकिन अब तो बहुत गर्मी है दस बजे तक मौसम ठंडा रहा है दस ग्यारह इतने एक बजे तक जो वहाँ से मैं वीडियो में आपको दिखा रहा था ये वही प्लाट है यहाँ पे बहुत ज़्यादा फूल हैं बहुत बड़ा ज़बरदस्त किस्म का प्लाट बना हुआ है बैठने की जगह है और यहाँ पे छोटे छोटे दराख्त हैं और साथ बेंच पड़े हैं इस पर बैठ भी सकते हैं ये देखें ये बेंच पड़े हैं और ये फूल चेक करें माशाल आप ये देखते रहें और इन्जॉय करें हॉस्पिटल के एमरजेंसी के पास आके बैठा हूँ सिर्फ वीडियो बनाने के लिए यहाँ पे अच्छा व्यू बहुत मजेदार है और मौसम थोड़ा बहुत आज गर्मी का भी है ज्यादा नहीं मतलब थोड़ा बहुत गर्मी का मौसम है देखें ये मेरे चेहरे पे धूप पड़ रही है ऐसे मैंने ब्राइटनेस भी ज्यादा की है अच्छा वो ना मैंने आपको वो जो मज़े की बात बतानी थी वो बात ये थी हमें ना छुट्टियाँ हो गई हैं और अभी तो रुको क्लाइमेक्स अभी बाकी कल इनशा शाम की ड्यूटी करके घर मैंने सोचा आज बाइक की ना ट्यूनिंग कराते हैं छुट्टियाँ वैसे हो गई हैं तो ये अब मैं सईद वाले बाईपास से आगे ये मॉल ऑफ मुल्तान है मेरे ख़्याल में यहाँ से गुज़रता हुआ छः नंबर छः नंबर से फिर नौ नंबर नौ नंबर से कलमा चौक कलमा चौक से देरा अड्डा उससे आगे फिर यामा की शॉप आती है वहाँ पे जाकर ट्यूनिंग करानी है बाइक की मैंने कहा चलें आज फ्री हैं तो ये भी काम कर लें कल तो आखिरी ड्यूटी होगी परसों सुबह घर चले जाना है वैसे जब जब जैसे जैसे ईद नज़दीक आ रही है बस दिल करता है घर ही बंदा पहुंच जाए मैं सोच रहा था इस साइड पे ना कोई ना कोई शॉप मिल जाएगी लेकिन इस साइड पे कोई भी शॉप नहीं मिली अफ्तारी का टाइम भी खैर होने तो नहीं वाला था लेकिन इस टाइम रश बहुत था कोई आ रहा था कोई जा रहा था हर कोई अपने काम में मसरूफ है जितनी ज़्यादा महंगाई हो गई है उतनी ज़्यादा शॉपिंग हो रही है पाकिस्तान की आवाम कभी ग़रीब नहीं हो सकती अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जी हम अल्हम्दुलिल्लाह खैर वफ़िया से शॉप पे पहुँच गए हैं ये सामने वाले जो भाई हैं इनको मैंने बताया है मैंने कहा ट्यूनिंग करानी है तो ये कहते हैं बस इन शह एक घंटे में आपको हम फ्री कर देंगे मैं भी चुप करके वीडियो बनाता रहा मैंने कहा चलें ठीक है जी बस ये बाइक हमारी का एल चेंज हो रहा है और ये जो आयल पहले 1140 का आता है लेकिन अब इन्होंने 1300 का कर दिया है। मैंने कहा कोई बात नहीं आप चेंज तो करवाना है इसकी तो सेटिंग में कमी नहीं आनी चाहिए ये सारा दिन हमें लेके कभी इधर कभी उधर ये घूमती रहती है भाई इसका तो हक बनता है आज इस बाइक पे कम अज़ कम हो गया है कितना एक दो हज़ार का खर्चा हो गया है खैर से ये उस्ताद साहबान अब हाथ लगा रहे हैं इन अब ये इसकी बीमारी जल्दी ठीक हो जाएगी जिस तरह मरीज़ डॉक्टर के पास जाते हैं हम भी इसको इसके पास ले कर हैं ये एल में डलवाता हूँ आज ये फ़िल्टर चेंज कराया है आज तो सब चीज़ के रेट हाई थे आप